नमस्कार दोस्तों। देखिए मेरे 4044 आईसी का एक ये डैग है जो एम्पलीफायर, तो इस ये बज नहीं रहा। तो आज देखिए मैं आपको ये बता रहा हूँ इसमें क्या ख़राब है, देखते हैं खोल कर। बोल्ट खोल रहे हैं। देखिए दोस्तों, इसका कैपेसिटर भी, कंडेंसर भी फटा हुआ है। ये आपको दिख ही रहा होगा पहले से। कस्टमर बोल रहा था बज नहीं रहा, ये बोल नहीं रहा। लाइट वाइट इसमें सब कुछ आ रहा है, मैंने भी चेक कर ली, आपको भी दिखा दे रहा हूँ अभी। देखिए दोस्तों, जी आ गई है इसमें लाइट। इसकी चटकनी ख़राब है, तो इसमें लाइट वाइट वगैरह सब कुछ आ रही है। तो इसको मैं डायरेक्ट किए दे रहा हूँ चटकने को। ये एक तार इससे निकाल के इसमें लगा देंगे डायरेक्ट। थोड़ा पेस्ट लगा लें और इसको कईये से लगा दें इसी में। देखिए दोस्तों, अब आ जाएगी इसमें लाइट तुरंत। क्या है उसमें कि चटकनी ख़राब थी, ये आ गई है इसमें लाइट। देख रहे हैं, आपको दिख रहा होगा बत्ती लाल इसमें जल रही है। नहीं दिख रही हो तो आपको जो दिख रही होगी, देखिए अब ये है। तो इसका पहले तो कैपेसिटर ही बदलना होगा। इसके बाद बज नहीं रही थी, आवाज़ नहीं निकाल रही थी, बाकी इसका चल रहा सब कुछ। तो उसके बाद देखना पड़ेगा ये आईसी को कि आईसी ख़राब है क्या है। तो इसको यहीं से खोल ले रहे, नीचे से ना खोल कर, क्योंकि इसमें बोल्ट भी एक भी नहीं लगे हैं, एक भी नहीं लगे हैं। देखिए दोस्तों, मैंने जो निकाली है पीवीसी की प्लेट। तो पहले तो इसका एक कैपेसिटर बदलना होगा, इसके बाद ही कुछ आगे देखेंगे। इसको निकाल लें। जी निकाल लिया है दोस्तों। देखिए जी ख़राब है, फट गया है। तो इसको मैं ही
ये देखिए दोस्तों नया कैपेसिटर जो हमने लिया है। देखिए दोस्तों इसमें पेस्ट लगा लिया है। अब इसमें माइनस प्लस इस दोस्तों जो फंस रहा है देखिए दोस्तों इससे देखिए दोस्तों ये लगा दिया है मैंने कैपेसिटर इसमें। जो बड़ा है उससे, लेकिन वोल्टेज उसका 25 वोल्ट का जे है, 2200 UF का जे है, एक ही है साइज इसका बड़ा है, काम बराबर है, दोनों का वोल्टेज बराबर है। तब इसको चेक कर रहे हैं बजा के चेक करेंगे दोस्तों इसमें बज रहा है अब क्या हो रहा है। लाइट तो आ गया। इसमें स्पीकर के लगाना पड़ेंगे 2 तार। तो देखिए तो जो स्पीकर के तार हैं तो इसको हम लगा रहे हैं। इसमें लाइट नहीं आ रही है दोस्तों। देखिए दोस्तों जी डिस्प्ले में लाइट आ गई है। बटन है नहीं है इसमें कुछ। कहीं से लाइट कट रही है इसकी। दोस्तों आज इसकी सही है। देखिए मैंने कैपेसिटर ख़राब था तो कंडेंसर जो हिंदी में बोलते हैं, कंडेंसर ख़राब था इसका तो बदल दिया और जस्ट ठीक हो गई। ब्लूटूथ मोड लग गया है इसका। तो अब आपको मैं इसको सेट किए दे रहा हूँ, बंद किए दे रहा हूँ। देखिए दोस्तों जी मैंने बोल्ट कस दिया है इसको सेट कर दिया है। उसको मैं बाहर से भी किए दे रहा हूँ। जो कस्टमर का लगा था हिलने की वजह से, तो इसको मैं यहीं लगा दे रहा हूँ क्योंकि इसका हिले ना, जो हिल रहा था कहीं से प्ले है वो। बोल्ट भी नहीं थे कस्टमर के, 1-2 बोल्ट लगे हुए थे तो मैंने लगा दिए हैं। उसमें और बोल्ट भी है ही नहीं है।
तो देखिए दोस्तों मैंने ये सेट कर दी है। अब आपको और बजा करके भी दिखा, देखिए दोस्तों अब मैं बजा के दिखा रहा हूँ तो आप देखेंगे। ये इसमें लाइट आ चुकी है। अब ब्लूटूथ मोड लगाने के लिए इसमें बोल्ट बटन है नहीं, तो इससे मोड लगाना पड़ेगा। बटन काम नहीं कर रहा है उसका। इसका तार निकल गया है दोस्तों, ध्यान नहीं दिया मैंने। Long in mode. Bluetooth mode. देखिए दोस्तों ये बजने लगी। अब मैं गाना नहीं बजा रहा हूँ क्योंकि आपने देख ही लिया कि ये बोलने लगा तो सब कुछ बजने लगा। ओके, धन्यवाद दोस्तों। आपको मैंने सिखाया इसमें कि इसका खोल के इसको देखा पहले, तो इसमें कैपेसिटर फटा हुआ था, इस वजह से इसकी आवाज़ नहीं आ रही थी। तो मैंने वो डाल दिया, चेंज कर दिया, दूसरा नया डाल दिया, तो ओके हो गई ये एम्पलीफायर।